आजकल मौसम बदलने की वजह से ज्यादातर लोगों को गले में खराश और खांसी की समस्या झेलनी पड़ रही है। तो आज मैं आपको बहुत ही आसान एक रेमेडीज बताने जा रही हूँ, जो कि बनाने में तो बहुत कम समय लगता है, बट इसका असर ही बहुत ज्यादा होता है। तो चलिए बनाते हैं। ये है शहद, लगभग 4 चम्मच शहद। इसमें डालेंगे पीपली। ये है पीपली, जो कि खड़े गरम मसाले लेते हैं उसमें आसानी से मिल जाता है। तो इसका मैं पाउडर बना लेती हूँ। अब इसका एक बारीक पाउडर बन गया है। अब हम इसे शहद में मिला लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये हो गया हमारा रेमेडीज तैयार। देखा कितने कम समय में बन के तैयार हो गया, पर इसका असर बहुत ही ज्यादा होता है। एक बार जरूर ट्राई करें। इसका कोई नुकसान नहीं है, बच्चे हो बड़े हो कोई भी ले सकता है। बहुत असरदार रेमेडीज है, जरूर ट्राई करें।